खिला रहे हो? हाँ खिला रहे हो? हाँ भाई। ये झूठ है। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय व्लॉग। आई होप यू ऑल आर वेल। तो दोस्तों अभी मैं जा रहा हूँ तन्नू को स्कूल छोड़ने, क्योंकि तन्नू फिर से लेट हो चुकी है। तो सीधे मिलते हैं हम इसके स्कूल पे। तो गाइस मैं नवल लोग के घर आ चुका हूँ। ये पूरा हमारे सामने खराब करके दिखाएगा। नवल खराब कर रहे थे। मैं खराब करूंगा, तू क्यों खराब करेगा? हाँ दे खराब ये करेगी। हाँ सही बात है, दे वर्षा करेगी खराब। दे वर्षा करेगी। और जरा इधर को दिखाओ, जरा क्यूब को अपनी इसको थोड़ी स्किल दिखाओ। तू कैसे फास्ट घुमाती है इसे। ये आता है वर्षा को भी थोड़ा सा। क्या मुझे कहाँ को कबाड़ मिल जाए तूने? नव देखा वो तो मैं हो गया खराब। मीम भी लगा दिया करो जितना हमारे ब्लॉग में लोगों को हंसी नहीं आती। तुम इतने मीमर हो। चल तो अब नवल टाइम स्टार्ट नाउ। इतनी जल्दी नाउ। हाँ नहीं बनेगा ऐसे तो। पहले अपने पे भरोसा करना सीख, बन जाएगा। तो गाइस इससे नहीं हो पाया तो फुद्दू का फुद्दू रह गया। ऐसा कल को फिर से सीखना, फिर करेंगे तेरे साथ चैलेंज। अभी मैं होता ना, मैं कर देता इसको खराब। 1 मिनट में खराब कर सकता हूँ मैं। तीन मोटे हो रहे हैं। वो देखो सर जी का घर, ये वाला है। कुछ चलो बाय बाय तो कर दो यहाँ से। गाइस हम आ चुके हैं आज हनुमान मंदिर, क्योंकि आज है मंगलवार। तो आज हम चढ़ाएंगे हनुमान जी को बूंदी। और वर्षा तुम इतना क्यों शर्मा रहे हो? ऐसे बेटा एक कॉपी किताब ना तो ये यहाँ पे रख लेना, यहाँ पे। अरे बेटा गिर जाएगी खाली। चलो अब तो वर्षा भी घंटी हो जा सकती है उसला। अरे यहाँ तो टाइल बिछ गई। दुद्धा ने चढ़ाया नहीं। सब बताओ। क्योंकि गर्मी आने वाली है। जूते कपड़े मुँह के अंदर घुसा दे। लो फिर सर में रखूं। सर में तो मैंने रख लिया। पंडित जी ने भी आए, उन्होंने भी दिया। दद्दा को उठना पड़ रहा है मेरे सर में रखने के लिए। लो फिर से वो करो। नहीं लगी आगे से लगती तब होता दर्द। महाराज जी बैठ के कथा सुनाते हैं। ये शनिदेव का मंदिर है। ओम शनिश्चराय नमः। शनिश्चराय नमः।
हवन कुंड, ये शिवलिंग, नंदी। तो गाइस अब हम जा रहे हैं सूप पीने, क्योंकि आज मंगलवार है तो वेज सूप मिलता है। अवल की खुशी देखने चाहता हूँ मैं। खिला रहे हो? अभी हाँ खिला रहे हो? हाँ मैं ये झूठ है। अच्छा चल, ट्यूशन में डंडे पड़ेंगे। चलो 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 हम चल रहे हैं। तो गाइस हम फिलहाल आ चुके हैं। तो हमारा दिल्ली चाट कॉर्नर पता नहीं कहाँ गायब हो गया है। दिल्ली चले गया वो लोग, तो उसे ज़्यादा ही उत्साहित कर दिया कि वो अच्छा बना रहा है, तो दिल्ली चले गए थे। तो अभी हम आए हमारे फास्ट फूड में, तो वहाँ पे हम 3 सूप लगा रहे हैं। नवल इसका सूप पी के हम हमारे हो जाएंगे। नवल यहाँ को देखियो, ये मत जाना, खाली वीडियो पे जाना, शकल पे जाना, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे सूप पिया जा रहा है। गाइस हम आ चुके हैं घर, हमने प्रसाद भी चढ़ा लिया और सूप भी पी लिया। सूप में कुछ मज़ा नहीं आया, तो ओवरऑल हम ब्लॉग को यहाँ पे एंड करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय।